बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये है वॉशिंग मशीन डॉलर्स हायर और मुख्तलिफ़ वॉशिंग मशीन में ये टाइमर लगते हैं। ये है जी 6 लीडों वाला टाइमर और इसकी जो फिटिंग है उसके नीचे इसकी तारें हैं। एक होता है दूसरा ये 7 लीडों वाला, उसकी जो फिटिंग है वो जो दूसरा था वो उसके फिटिंग के नीचे ही लीडें थी। ये इसके सामने है फिटिंग के साइड से, और ये भी उसी में डॉलर्स वगैरह और मुख्तलिफ कैनवुड वगैरह मशीनों में ये लगता है।